आज हम सर्दी, खांसी, गले के जो इन्फेक्शन होता है, ये वायरल इन्फेक्शन कोरोना का भी गले में ही होता है। इसमें तीन बातों को हम ध्यान देते हैं। पहला, इसमें परहेज। दूसरा, घरेलू उपाय। तीसरा, इसका व्यायाम। अगर ये बातें हम करते हैं तो जहाँ तक हो सके हमें सर्दी नहीं होगी, या है तो बैठेगी। अब इसमें परहेज क्या करना है? परहेज जो है, सबसे पहली चीज, बहुत ज़्यादा खट्टा न खाना। गलती से थोड़ा बहुत खट्टा खाया जाता है तो उस पर पानी न पीना। फिर दूसरी बारी आती है फ्रीज के ठंडे पदार्थ या फ्रीज का ठंडा पानी नहीं पीना। तीसरी बारी आती है होटल का बहुत ज़्यादा तला हुआ या मसालेदार तीखा नहीं खाना, क्योंकि होटलों में निम्न स्तर का तेल इस्तेमाल होता है जिससे गला खराब होता। फिर इसमें और भी दो बातें हैं, वो दही और दूध, जो कफ पैदा करते, कफ तैयार करते, जिससे भी हमारा गला खराब होने में शुरुआत होती। ये हो गए परहेज। अब इसमें घरेलू उपाय क्या करें? घरेलू उपाय, हल्दी होती है ना, हल्दी टीस्पून लेने की और मुंह को खोल के जीभ के पिछले हिस्से में डालने की। वो यहाँ बैठी रहेगी और उस पर 45 मिनट तक पानी नहीं पीना, कुछ खाना पीना नहीं। ये खासकर रात को सोते वक्त, या अगर इन्फेक्शन है तब दिन में 3 बार आप कर सकते हैं। स्वस्थ व्यक्ति हफ्ते में 2 बार ये कर सकता है रात को सोते हुए, जिससे गले में इन्फेक्शन नहीं होगा। फिर जिनको इन्फेक्शन हुआ या गला खराश कर रहा या सर्दी के लक्षण लग रहे, तो गर्म पानी ग्लास भर करें। हम जितना मुंह में ले सकते उतना गर्म, उसमें हल्दी और नमक डालें और उसके आवाज करते हुए गरारे करें। ये दिन में 3 बार करें तो आपका इन्फेक्शन बैठ जाएगा। फिर तीसरा उपाय है, आला होता है ना, आले को, हमारा पोहे खाने का जो चम्मच होता है उस चम्मच भर रस निकालने का, आले का, मराठी में उसको अदरक कहते हैं। वो रस को गैस पर चम्मच समेत ही गर्म करने का। वो ठंडा हो जाने के बाद उसमें शहद, हल्दी मिलाने की और उसकी 4-4 बूंदे सुबह दोपहर रात, 4-4 बूंदे या थोड़े ज़्यादा भी, मुंह खोल के जीभ के पिछले हिस्से पर डालने की और उस पर 45 मिनट तक कुछ खाना पीना नहीं। या रात को सोते वक्त डाला तो फिर सुबह तक तो कुछ काम ही नहीं। तो इससे भी आपका गले का इन्फेक्शन बैठता है। ये हो गया, पहला हो गया परहेज, फिर घरेलू उपाय। अब तीसरी बात आती है व्यायाम। व्यायाम में आप अगर सुबह शाम ये पॉइंट प्रेस करते हैं, ऊपर से नीचे तक और नीचे से ऊपर तक, और फिर यहाँ पे ऐसे 10 बार, 10 बार सीधा 10 बार उल्टा, और यहाँ पे उंगली से ये पॉइंट प्रेस करते हैं, ये 2 उंगली का सहारा लेके, तो ये इससे भी आपको सर्दी नहीं होती। ये सुबह शाम रोज करते हैं तो। फिर दूसरा है इसमें का व्यायाम, श्वास का। श्वास को 100 बार, गिन के 100 बार सुबह शाम आपको करनी है तो आपको कभी सर्दी नहीं होगी। वो 100 बार गिनना है। कैसे, देखें, श्वास को बाहर फेंकना है, लेना अपने आप होगा। ये 100 बार गिन के, सुबह 100 बार, शाम को 100 बार। फिर तीसरा आता है उज्जयी प्राणायाम। ये भी एक व्यायाम अगर आप करते हैं तो आपको सर्दी या गले का इन्फेक्शन नहीं होता। और साथ में जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है, वो भी थायराइड इससे बैठता है, ये उज्जयी प्राणायाम से। उज्जयी प्राणायाम कैसे करना है? आवाज करते हुए श्वास को लेना है
और श्वास को छाती में भर के, पेट अंदर खींचा जाएगा, श्वास को छाती में भर के फिर नाक, गर्दन को नीचे झुकाना है और सीधे हाथ से नाक को बंद करके श्वास छोड़नी है। ये मैं करके बता रहा हूँ, ये 11 बार करना है सुबह शाम। ये अगर 11 बार आप करते हैं तो आपको गले का इन्फेक्शन जहाँ तक होता नहीं और थायराइड भी बैठता है। देखिए कैसे। फिर से देखिए एक बार कि आवाज करते हुए श्वास को लिया, श्वास को रोक के रखा, गर्दन नीचे की और सीधे हाथ से नाक बंद करके श्वास छोड़ी। इस तरह से आप ये अगर आप 3 बातें करते हैं तो आपको सर्दी नहीं होगी या है तो बैठेगी।